नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं टेक अनबॉक्सिंग। सो गाइस, आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं एक लेटेस्ट लॉन्च हुए ब्लूटूथ हेडफोन्स की, जो है सोनी के XB700। और गाइस, ये काफ़ी प्रीमियम सेगमेंट के हेडफोन्स है, मतलब आपको ये मिल जाएंगे 8 से लेकर 9,000 रुपये की प्राइस में। और गाइज, ये रहा उसका रिटेल पैकेजिंग। तो चलिए हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। गाइज, इसमें कई सारे फीचर्स है जो सोनी क्लेम करती है, जैसे कि फास्ट चार्जिंग है, प्लस इसमें इनबिल्ट अमेजॉन एलेक्सा है, प्लस यहाँ पे आपको देखने मिलता है 30 आवर्स का बैटरी बैकअप, जो बहुत ही बढ़िया बात है। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और फिर हम इसे टेस्ट करते हैं। सो गाइज, ये है सोनी के XB700 ब्लूटूथ हेडफोन्स विद एक्स्ट्रा बेस। और यहाँ पे आपको देखने मिलता है अमेजॉन एलेक्सा और गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट और 30 आवर्स की बैटरी बैकअप, जो बहुत ही बढ़िया बात है। प्लस बॉक्स के पीछे की तरफ यहाँ पे आपको देखने मिलते हैं उसके कुछ फीचर, जैसे कि इसमें आप कॉलिंग कर सकते हो, प्लस इसमें आपको देखने मिलता है क्विक चार्ज कैपेबिलिटी, USB टाइप सी पोर्ट देखने मिलता है, Qualcomm aptX सपोर्ट देखने मिलता है, NFC का ऑप्शन देखने मिलता है और TSE इंजन आपको देखने मिलता है। सो यहाँ पे आपको देखने मिलता है एक टाइप सी पोर्ट, एक 3.5mm का जैक और यूज़र मैनुअल। सो गाइज, ये है वो हेडफोन्स, आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया और प्रीमियम क्वालिटी के हेडफोन्स है। प्लस इसका जो कुशनिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है। और यहाँ पे आप इसे काफ़ी बढ़िया तरीके से एडजस्ट कर सकते हो, कस्टमाइज़ कर सकते हो, आपके ईयर्स के हिसाब से आप इसे एडजस्ट कर सकते हो कुछ इस तरीके से। और गाइज, यहाँ पे ऊपर की तरफ भी आपको कुशनिंग देखने मिलता है, प्लस जो साइड का नॉब है आप उसे एक्सटेंड कर सकते हो कुछ इस तरीके से आपके हेड के साइज़ के हिसाब से। प्लस यहाँ पे जो राइट हैंड साइड है उसमें आपको देखने मिलता है वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन, प्ले पॉज का बटन। लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पे आपको देखने मिलता है कस्टम बटन, जिसकी हेल्प से आप अमेजॉन एलेक्सा, गूगल असिस्टेंट टर्न ऑन कर सकते हो, एक LED लाइट इंडिकेटर, पावर ऑन ऑफ का बटन, USB टाइप सी पोर्ट, 3.5mm का जैक और एक माइक्रोफोन। और प्लस यहाँ पे जो लेफ्ट ईयरफोन है उसमें आपको देखने मिलता है NFC का टैग, जिसकी हेल्प से आप NFC से इसे कनेक्ट कर सकते हो। सो गाइस, अभी हम करते हैं इसे पावर ऑन, करते हैं ब्लूटूथ से इसे कनेक्ट। सो गाइज, यहाँ पे हम जैसे इसे वेयर करते हैं काफ़ी बढ़िया तरीके से ये फिट हो जाता है। प्लस यहाँ पे जो कुशनिंग है वो भी काफ़ी अच्छा है और ऊपर की तरफ भी आपको कुशन देखने मिलता है। प्लस आप इसे एक्सटेंड भी कर सकते हो आपके कान के हिसाब से और ये एडजस्ट भी हो जाता है। सो गाइज, अभी हम सुनेंगे इसमें कुछ सॉन्ग्स। प्लस गाइज, यहाँ पे आपको देखने मिलता है इंटरनल कस्टमाइज ऑप्शन अमेजॉन एलेक्सा के लिए और गूगल होम के लिए। सो गाइज, वो काफ़ी बढ़िया है और इसमें अमेजॉन एलेक्सा बिल्ट इन है। सो गाइज, ये अमेजॉन एलेक्सा एक्चुअली एक्टिवेट हो चुका है। सो गाइज, अभी मैं बताता हूँ कि इसे कैसे एक्टिवेट करना है। सो इसे अगर आप एलेक्सा बोलोगे तो ये एक्टिवेट हो जाता है, बट गाइज हमें इसका जो इनबिल्ट एलेक्सा है उसे यूज़ करना है। तो उसके लिए जो कस्टम बटन है उसे बस आपको कुछ इस तरीके से प्रेस करना है और फिर आपको कमांड देना है टर्न ऑफ द टी-पीलिंग बल्ब। Did you mean tea-peeling bulb? यस। सो गाइज, आप देख सकते हो टी-पीलिंग बल्ब जो है बंद हो चुका है। और गाइज, यहाँ पे मैंने इस एलेक्सा का हेल्प नहीं लिया, ये एक्टिवेट नहीं हुआ है। अगर मैं एलेक्सा बोलूंगा तभी जाके ये एक्टिवेट होगा कुछ इस तरीके से। बट गाइज, इसका जो एलेक्सा है उसे आपको ऑन करने के लिए बस कस्टमाइज बटन प्रेस करना है और फिर आपको कमांड देना है टर्न ऑन द टी-पीलिंग बल्ब। Okay. सो गाइस, आप देख सकते हो यहाँ पे कमांड एक्टिवेट हो चुका है और जो टी-पीलिंग बल्ब है वो टर्न ऑन हो चुका है। सो गाइस, इसकी हेल्प से आप कई सारे होम ऑटोमेशंस कर सकते हो, जैसे कि लाइट है, फैन, AC, हर एक चीज़ आप इसकी हेल्प से कंट्रोल कर सकते हो। सो गाइस, ये जो हेडफोन्स है इसमें आपको देखने मिलता है एक्स्ट्रा बेस, जो बहुत ही बढ़िया आपको आउटपुट देता है। फिर यहाँ पे आपको देखने मिलता है 30 आवर्स का बैटरी बैकअप, जो बहुत ही बढ़िया बात है। मतलब 30 आवर्स मतलब ऑलमोस्ट अ वीक आप इसे यूज़ कर सकते हो। अगर आप डेली 4 to 5 आवर्स भी गाना सुनते हो फिर भी आप इसे मोर देन अ वीक यूज़ कर सकते हो। प्लस यहाँ पे आपको देखने मिलता है फास्ट चार्जिंग कैपेबिलिटी, जो आपको देती है 10 मिनट्स के चार्जिंग में 90 मिनट्स का प्लेबैक टाइम, जो बहुत ही बढ़िया बात है। प्लस गाइज, इसका जो एप्लीकेशन है वो भी काफ़ी बढ़िया है, आप इसे कस्टमाइज कर सकते हो। सो गाइज, ये है सोनी हेडफोन्स का एप्लीकेशन और जैसे ही मैं इसे ओपन करता हूँ यहाँ पे आता है XB700 और जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ कनेक्ट पे, ये कनेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पे आपको देखने मिलता है मॉडल नंबर, उसकी बैटरी कैपेसिटी, नीचे की तरफ आपको देखने मिलता है सराउंड साउंड, जैसे कि आउटडोर स्टेज, क्लब, अरीना, प्लस आप इसे टर्न ऑफ भी कर सकते हो। और नीचे की तरफ आपको देखने मिलता है
एक्स्ट्रा बेस का ऑप्शन, जिसकी हेल्प से आप +10 -10 तक बेस इंक्रीज कर सकते हो, डिक्रीज कर सकते हो। प्लस यहाँ पे आपको देखने मिलता है सराउंड साउंड सिस्टम, जिसकी हेल्प से अगर आपको जो भी कस्टमाइजेशन करने, कहाँ से आपको साउंड सुनाई देना है वो आप कर सकते हो। प्लस यहाँ पे आपको देखने मिलता है प्रायोरिटी साउंड ऑप्शन और DSE इंजन, जो आपका साउंड इनहांस करती है। और प्लस नीचे की तरफ आपको देखने मिलता है कस्टम बटन, जिसमें आप Amazon Alexa और Google Chrome यूज़ कर सकते हो। और प्लस ये जो हेडफोन्स है, इस पे जब भी आप गेम खेलते हो या फिर म्यूजिक सुनते हो तो आपको कोई भी लैग देखने नहीं मिलता है, जो बहुत ही बढ़िया बात है। सो गाइज, मेरे हिसाब से काफ़ी बढ़िया तरीके से डिज़ाइन किया है सोनी ने इन हेडफोन्स को। और गाइज, ये जो हेडफोन्स है ये अभी आपको करंटली अवेलेबल मिल जाएंगे मार्केट में 8,999 रुपीज़ के। सो अगर किसी को इन हेडफोन्स को परचेस करना है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप इसे परचेस कर सकते हो। सो गाइज, बस यही था आज का अनबॉक्सिंग वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही टेक रिलेटेड अनबॉक्सिंग के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों, और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज़ मेरा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।